हेलो दोस्तों, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। आज की वीडियो का चैलेंज है डार्क फैंटेसी कुकीज़। तीन बॉक्स हैं, ठीक है। और ये तीनों ही बॉक्स 75 ग्राम के हैं, ठीक है। और देखते हैं सबसे पहले कौन खाता है। सेम बॉक्स हैं और देखिए ये प्लेट है और एक एक बॉक्स हमने इसमें खाली करना है और फिर खाना है। पहले बॉक्स को पूरा खाली करना है और फिर खाना है, और ये दो गिलास पानी, ठीक है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट। तो दोस्तों, आज का मुकाबला मैं हार चुका हूँ, क्योंकि मैंने पूरे पैकेट खाए हैं 6, मतलब कि एक डब्बा खाया है पूरा, और बाकी मेरे 12 बिस्कुट अभी भी बाकी हैं, कुकीज़, ठीक है दोस्तों। और इसने पूरे 18 के 18 खा चुके हैं और 3 डब्बे भी पूरे ख़त्म हो चुके हैं। तो आज की विनर ये रही विनर। और मैं आज का मुकाबला हार चुका हूँ, इसलिए मैं आई एम लूज़र हूँ। इसने पूरे खाए हैं पूरे 9 मिनट और 31 सेकेंड्स में, ठीक है दोस्तों। मैं पूरे नहीं खा पाया, इसलिए मैं हार मानता हूँ। इसने मुझसे ज़्यादा खाया। तो ठीक है दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को। तो मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में। बाय।